जय श्री राम। राधे राधे दोस्तों। तो भाई इस वक्त सुबह के 8 बज रहे हैं और हमारे गांव में सुबह सुबह ही धूप लग जाती है। और पता है आज ना मेरी मॉर्निंग जैसे ही धूप निकली वैसे हुई। नींद तो बहुत पहले की चले गई थी पर बिस्तर से उठने का मन ही नहीं करता है क्योंकि बहुत ही ज़्यादा ठंड बढ़ गई है पिछले कुछ दिनों में। बाकी दिखाती हूँ मैं आपको आज का मौसम। ये रहा आज का मौसम। मौसम ख़राब होने की बजाय दिन ब दिन साफ़ हो रहा है। शाम को तो मौसम ख़राब हो गया था, हमने सोचा भाई बारिश आ जाएगी पर बारिश वगैरह कुछ नहीं। अभी देख सकते हो मौसम कितना ज़्यादा साफ़ है। और वो देखो नीचे सुबह सुबह छोटे छोटे पक्षी आ गए यहाँ पे भेजा था मैंने, शरे आ रहा था उसके दाने गिरे हुए नीचे। तो ये पक्षी सुबह सुबह आते हैं दाना खाने के लिए। बाकी दोस्तों आपके गांव में कितने बजे धूप निकलती है कमेंट में ज़रूर बता देना। बाय बाय।